हेलो माय डियर फ्रेंड्स, टुडे वाचिंग एसपीजी टेक्निकल। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ Redmi Note 7। आज मैं इस हैंडसेट की अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। ये मैंने फर्स्ट सेल में फ्लिपकार्ट से बुक किया था, आज ये मेरे को डिलीवर हुआ है। चलिए जल्दी से इसके पैकेजिंग को ओपन करते हैं। ऊपर की तरफ इसमें मिलता है आपको एक केस और कुछ यूज़र मैनुअल्स, और ये रखा हुआ मिलता है हमारा फ़ोन। ग्लास फिनिश ये बड़ा ही अच्छा लगता है। इसके ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं हेडफोन जैक, IR ब्लास्टर, नॉइस कैंसिलेशन माइक, इधर एक कैमरा है और इधर सेंसर्स होंगे। ये स्पीकर ग्रिल्स दी गई है, नीचे टाइप सी पोर्ट और 2 स्पीकर ग्रिल्स, साइड में सिम ट्रे और इस साइड में वॉल्यूम ब्रोकर बटन्स और पावर ऑन ऑफ बटन्स। चलिए देखते हैं बॉक्स कंटेंट्स क्या क्या है। बॉक्स के अंदर हमको वही मिलता है जो आजकल सभी फ़ोनों में मिलने लगा है। एक तो ये टाइप सी पोर्ट की डाटा केबल और ये हमारा पावर अडेप्टर। पावर अडेप्टर की रेटिंग देख लेते हैं। आप देख सकते हैं पावर अडेप्टर नॉर्मल पावर अडेप्टर है, 5 वोल्ट 2 एम्पियर्स। इट्स नॉट अ फास्ट चार्जर, बट ये फ़ोन जो है क्वालकॉम फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। अगर आप चाहते हैं इस फ़ोन में फास्ट चार्जिंग करना तो आप MI स्टोर से फास्ट चार्जर बाय कर सकते हैं।